मंगलाचरणं कुर्मः। ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सहवीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। वंशी विभूषितकरात् नवनीरदाभात् पीताम्बरादरुणबिम्बफलाधरुष्ठात् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखात् अरविन्दनेत्रात् कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने कृष्णात् परं किमपि तत्त्वमहं न जाने। नमो नमः सर्वेभ्यः। यस्टरडे वी सॉ फ्यू श्लोकास वेयर भगवान वॉज टेलिंग दैट दोज भक्त हु डू निर्गुण उपासना दे हैव टू पुट लॉट ऑफ एफर्ट्स करेक्ट एंड अव्यक्ता गति ही इज दुख कारक फॉर दोज भक्त बट दोज हु डू सगुण उपासना दोज हु हैव देहाभिमान एंड विद देहाभिमान इवन दे डू सगुण उपासना इफ दे आर पुटिंग एफर्ट्स फ्रॉम देयर साइड देन आई ऑल्सो पुट सम एफर्ट्स फ्रॉम माई साइड सो दैट्स हाउ सगुण उपासना इज नॉट दैट क्लिष्ट नॉट दैट डिफिकल्ट एज कंपेयर विथ निर्गुण उपासना वाई बिकॉज इन निर्गुण उपासना भगवान डज नॉट हेल्प इन सगुण उपासना भगवान पुट्स एफर्ट टू अपलिफ्ट दैट साधक दैट्स हाउ भगवान हिमसेल्फ इज सेइंग देन दैट्स वाई हो अर्जुन वॉट शाल आई यू डू ही सेज तस्मात् मय्येव मन आदत्स्व यू प्लेस युअर माइंड इन टू मी मय्येव मन आदत्स्व मयि बुद्धिम निवेशय देन वॉट विल हैपन इफ यू डू लाइक दैट देन ही सेज मय्येव निवशिष्यसि यू विल स्टे इन मी राइट अत ऊर्ध्वम न संशयः सो यस्टरडे आई वॉज सेइंग दैट ऊर्ध्वम मीन्स आफ्टर दैट देर इज नो डाउट राइट ऊर्ध्वम शब्द सो समटाइम सम कमेंटेटर्स ऑल्सो टेक ऊर्ध्वम शब्द एज आफ्टर द ड्रॉप ऑफ द बॉडी ओके वेन बॉडी और शरीर डाइज दैट टाइम आफ्टर दैट डेथ दैट सगुण भक्त स्टेज इन मी सो दैट वे ऑल्सो वी कैन एक्सप्लेन दैट श्लोक देन ओके नाउ देर इज अ यू नो स्टेप बाय स्टेप साधना भगवान इज टेलिंग इफ यू आर नॉट एबल टू डू दिस साधना देन यू शैल गो फॉर अनादर इफ यू आर नॉट एबल टू डू दिस यू शैल गो फॉर दैट दो श्लोक अगेन वी विल से इन नाइन्थ श्लोक ही सेड अथ चित्तम समाधातुम न शक्नोषि मयि स्थिरम मयि चित्तम स्थिरम कर्तुम न शक्नोषि चेत अभ्यास योगेन माम आप्तुम इच्छ इफ यू आर नॉट कैपेबल और एबल टू पुट यूअर माइंड इन टू मी पुट इंटेलेक्ट इन टू मी देन वॉट यू शैल डू अभ्यास योग अभ्यास योग अभ्यास योग मीन्स वॉट कंट्रोलिंग senses, controlling mind. That is called Abhyasa Yoga. Means what? Doing again and again pranayama. Through pranayama, mana will be controlled, you know. Prana nirodhe manasaha nirodhanam bhavati. There is a, again, if you have studied Upadesha Saram, then you will find prana rodhanat liyate manaha, says Bhagavan Raman Maharshi. If you pranayama, then our mind becomes calm. So that is a kind of abhyasa. If we do stotra patha, while doing stotra patha, our mind again becomes calm. Like Bhagavat Nama Japa again, that is another abhyasa. So do this kind of abhyasa by which your mind will become calm. Okay,
Now Arjun might be saying, "Oh Bhagwan, this sadhana also looks little bit difficult. Then what shall I do?" Then he says, "No, you can become mat karma paramah," says he in 10th shloka. "Abhyase api asamartha asi chet mat karma paramah bhava." He is saying you shall become mat karma paramah. Mat karma paramah means what? Mat means for me. Karma, karma means what? Shravanadi karma. So shravanadi karma param yasya krite. Yasya krite shravanadini karmani paramah. That way we can put. So whatever he does, that sadhaka does, or saguna upasaka does for Bhagavan, that is called mat karma paramah. Okay, so one who does karma for Bhagavan, that person is getting new name, that is mat karma paramah. Okay, so what kind of karma he can do? He can do again kaik karma. Within kaik karma, he can do puja for Bhagwan's sake. He can do chanting. He can do manasik japa, etc. Isn't it? So this sharirik, manasik, and kaik, vachik, manasik, three kind of sadhana he can do. That is called mat karma paramah. Right? Now again Arjun might be thinking, "Oh Bhagwan, again I am not able to do this kind of sadhana. Let's give me some simple sadhana that I can do." So Bhagwan says, "Atha etadapi kartum ashaktah chet madyogamashrita san sarvakarma phalatyagam kuru." Hey Arjun, you shall become yatatmavan. You should put efforts. How? You shall become mat yoga ashrita. You take a support of mat yoga. Mat yoga means of mine. Okay, then what shall you do? Sarva karma phala tyagam kuru. Karmanam sarvesham karmanam phala tyagam kuru. Phalasya tyagam kuru. Athva phalanam tyagah tyagam kuru. So give up all the actions, not action kshamyatam, shall give up all the results of action. So this was the sadhana. Okay. Now, after listening this, we might have some doubts, right? Bhagwan is going step by step. He is not prescribing nirguna upasana. He is telling do saguna upasana. Okay, if somebody is not able to put mind and intellect in saguna nirakara brahma, then he says go for abhyasa yoga, control your mind and intellect. If somebody is not able to do that, then do kayika sadhana, vachika sadhana, manasika sadhana by offering all the karmas to me. So there again little bit abhimana, or there will be phalakanksha, right? Then Bhagavan says no, lastly karma yogam kuru athva karma phala tyagam kuru. That is a kind of karma yoga. Okay, so step by step he was giving sadhanas. So somebody might consider that karma yoga, whatever was said in lastly, eventually, that is lower sadhana. Somebody might think. But Bhagavan says no. Karma yoga is base for everything. Anybody can start with this sadhana, karma yoga sadhana, right? So now again he is telling, no, karma yoga is not lower, it is actually supreme. How? Let's chant next coming shloka. Okay. Here. Please repeat after me. Shreyo hi jnanam abhyasat. Someone can repeat after me. Or I shall continue. Okay. Shreyo hi jnanam abhyasat. ज्ञानाध्यानं विशिष्यते ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागाच्छान्तिरनन्तरम्।
अगेन श्रेयो हि ज्ञानम अभ्यासात् ज्ञानाध्यानम विशिष्यते ध्यानात् कर्मफल त्यागस् त्यागाच्छान्तिरनन्तरम्। विल डू पदच्छेद। श्रेय हि ज्ञानम अभ्यासात् ज्ञानात् ध्यानम विशिष्यते ध्यानात् कर्मफल त्याग एंड त्यागात् शांति ही अनंतरम। राइट, सो दिस इज कॉल्ड पदच्छेद। हियर एक्चुअली यू कैन गेज द विभक्तिज। राइट, अभ्यासात् विच विभक्ति इज दिस? अभ्यासात् ज्ञान पंचमी पंचमी विभक्ति। सो वेन एवर वी यूज पंचमी, वॉट प्रिपोजिशन वी यूज फॉर इंग्लिश? इन इंग्लिश वॉट? फ्रॉम। राइट, सो एंड अगेन पंचमी इज यूज फॉर कंपेरिजन। वेन एवर वी वॉन्ट टू डू कंपेरिजन वी ऑलवेज यूज पंचमी विभक्ति। नाउ विल से अन्वय, बिफोर दैट विल मूव टू संधिज। श्रेय प्लस ही, सो देर इज अ विसर्ग, विसर्ग विल चेंज इन टू ऊ। एंड प्रीवियस अकार, देर इज अ अकार इन यकार। राइट, सो अ प्लस ऊ विल बिकम ओ। श्रेयो, श्रेयो ही। राइट, अभ्यासात प्लस ज्ञानम, टू काइंड ऑफ संधिज आर देयर। फर्स्ट तकार विल चेंज इन टू दकार, दैट इज कॉल्ड जष्ट्व संधि। एंड अनदर संधि देयर दैट इज कॉल्ड श्चुत्व संधि। वेन एवर देर इज अ सकार त वर्ग इज कनेक्टेड विथ च वर्ग एंड शकार, देन वॉट हैपन्स? इट विल चेंज इन टू श्चुत्व शकार। एंड स विल चेंज इन टू श, त वर्ग विल चेंज इन टू च वर्ग। सो हियर देर वॉज अ त वर्ग त थ द, सो द विल चेंज इन टू च वर्ग, श्चुत्व संधि। राइट, थर्ड ज्ञानात् ध्यानम, अगेन जष्ट्व संधि। इफ देर इज एनी कॉन्सोनंट फॉलोड बाय सॉफ्ट कॉन्सोनंट, दैट प्रीवियस वन विल चेंज इन टू थर्ड लेटर ऑफ सिमिलर ग्रुप। सो तकार वॉज देर, तकार हैज चेंज इन टू दकार। ओके, यस, देन लेट्स सी अन्वय। ही, सो प्रीवियस श्लोक वी कैन कनेक्ट ही, दैट्स वाई अभ्यासात् ज्ञानम श्रेयः। श्रेयः इज प्रथमा विभक्ति एकवचनम, सो दिस वर्ड एक्चुअली एंड्स विथ स नॉट अ। ओके, सो श्रेयस इज द वर्ड, प्रथमा विभक्ति एकवचनम विल बी श्रेयः, इवन द्वितीया विभक्ति एकवचनम विल बी श्रेयः। ओके, दैट गोज लाइक श्रेयः श्रेयसी श्रेयांसी, श्रेयः श्रेयसी श्रेयांसी। लिटल डिफिकल्ट वर्ड, मीन्स इट इज नॉट डिफिकल्ट, वर्ड्स आर सिंपल बिकॉज वी हैवंट मेमोराइज, दैट्स वाई इट अपियर्स डिफिकल्ट। ओके, सो एज इफ यू वॉन्ट टू कंपेयर ज्ञानम विथ अभ्यास, ज्ञानम इज बेटर दैन अभ्यास। सो ज्ञानम नॉलेज इज बेटर दैन अभ्यास। राइट, सो देन नेक्स्ट, ज्ञानात ध्यानम विशिष्यते, अगेन सिमिलर थॉट। नाउ ध्यानम इज कंसिडर एज थिंकिंग, हियर ध्यानम मीन्स नॉट मेडिटेटिंग, ज्ञानम मीन्स विवेक, इट इज काइंड ऑफ श्रवण साधना, ध्यानम मीन्स मनन साधना। सो श्रवणात मननम विशिष्यते, इफ समबडी इज वेदांति दैट वुड बी टेक, ही विल बी टेकिंग दिस वे। राइट, ज्ञानात ध्यानम विशिष्यते एंड देन ध्यानात कर्मफल त्याग विशिष्यते वी कैन से, और श्रेय वी कैन से। राइट, कर्मफल त्याग इज बेटर दैन डूइंग
ध्यानम एक्सेट्रा, मेडिटेशन एक्सेट्रा और थिंकिंग एक्सेट्रा. एंड व्हाई? बिकॉज देर इज नॉट मच थिंकिंग. सो वेन एवर देर इज अ थिंकिंग देर वुड बी लिटल बिट, वी हैव टू पुट एफर्ट्स, राइट? कर्म कर्म फल त्याग इज सिंपल इफ वी कंपेयर ज्ञानम और ध्यानम विथ कर्म फल कर्मयोग. ओके, देन व्हाट हैपन्स इफ यू डू कर्मयोग कर्म फल त्याग? भगवान सेज त्यागत अनंतरम शांति ही भवति. इमिडिएटली यू विल गेट शांति आफ्टर गिविंग अप कर्म फल इच्छा. सो वेन एवर देयर इज अ इच्छा, इच्छा और आशा दुखानां मूलम अस्ति. सो वेन एवर वी आर सफरिंग, दैट सफरिंग हैपन्स बिकॉज ऑफ आर डिजायर, राइट? वॉट एवर दुख इज कमिंग दैट इज कमिंग बिकॉज ऑफ आवर डिजायर, राइट? सो दैट्स हाउ भगवान सेज इफ समबडी इज नॉट इंटरेस्टेड इन रिजल्ट ऑफ एक्शन, मीन्स ही इज नॉट इंसिस्टिंग ऑन कर्म फल, देन ही इमिडिएटली गेट्स अ शांति, परम शांति ही गेट्स, और परम शांति आफ्टर परम कैन बी टेकन एज आफ्टर अनंतरम शांति ही गेट्स. ओके, लेट्स सी. पर महोदय ये भी तो संधि होगा, ध्यानात कर्म फल त्याग त्यागात शांति अनंतर, करेक्ट? देयर इज अनदर संधि. या मैंने जस्ट सिंपली दोनों ही एक्सप्लेन किए, लेकिन बाकी सारे त्यागात शांति ही. वहां दूसरी एक संधि है, छत्व संधि जिसे बोलते हैं, शकार चेंजेस इनटू छकार, छत्व संधि दैट इज कॉल्ड. देयर इज अ पर्टिकुलर रूल, विल सी दैट. ओके, नाइस. त्यागात शांति ही, एंड तकार विल चेंज इनटू चकार, चुत्व संधि आल्सो विल हैपन. तकार चेंजेस इनटू चकार, दैट इज चुत्व संधि. शकार चेंजेस इनटू छकार, दैट इज छत्व संधि. ओके, पदार्थ अभ्यासात, अभ्यासात अभ्यास योगात, अभ्यास योग वॉज सेड कंट्रोलिंग माइंड एक्सेट्रा और डूइंग सम कर्म. ज्ञानम, ज्ञानम इज वॉट? विवेक. विवेक श्रेय, श्रेय मीन्स प्रशस्तर, इट इज बेटर, राइट? बेटर. ज्ञानात विवेकात ध्यानम, ध्यानम मीन्स चिंतनम. विशिष्यते, विशिष्यते अतिशयते, अतिशयते मीन्स इट इज बेटर, अगेन अतिशयते मीन्स इट इज बेटर. ध्यानात, ध्यानात मीन्स चिंतनादपि कर्मफल त्याग विशिष्यते. दिस विशिष्यते कैन बी यूज विथ कर्मफल त्याग, राइट? देन त्यागात शांति ही अनंतरम, अनंतरम आफ्टर दैट देर वुड बी शांति. शांति ही मीन्स वॉट? संसारस्य उपशमः. संसार मीन्स वॉट? रागादि संसार. सो राग द्वेष इज कॉल्ड संसार. इफ वी सी सम प्रकरण ग्रंथ संसार स्वप्न तुल्यो ही, देर इज अ श्लोक इन आत्मबोध, हियर शंकराचार्य जी सेज संसार, संसार इज नथिंग बट रागादि, ऑल द दोषज आर कॉल्ड संसार. ओके, सो दोज रागादि द्वेष, राग द्वेष एक्सेट्रा दोषज विल गो अवे, इन संसार शांति विल हैपन. सो दैट्स हाउ इट इज एक्सप्लेन हियर. ओके, नाउ इन दिस श्लोक we saw various forms, right? Dhyanam, Dhyanat, Jnanat, right? Tyagat. So this is a Panchami Vibhakti. So to show something is superior, to that time we have to use Panchami. Ramat, Shamah, Patutarah Asti, right? That way. Sachin Tendulkarah, सेवाग वीरेन्द्रात कुशलः अस्ति, पटुतरः अस्ति, दैट वे दिस प्रयोग. सिमिलरली वी हैव सीन दिस श्लोक. नाउ नेक्स्ट श्लोक, नाउ नेक्स्ट श्लोक, एक्चुअली हियर वन टॉपिक इज कवर्ड. नाउ भगवान इज गोइंग टू एलैबोरेट अबाउट हिज भक्त. सो देयर विल बी सेवन प्लस वन लास्ट श्लोक,
वेर ही विल बी सिंग भक्त सचमे प्रिय ही इज माई डियर भक्त आई लव हिम विच काइंड ऑफ भक्त सो ही इज गिविंग सम लक्षणज ऑफ दैट भक्त राइट दीज आर द लक्षणज एंड फॉर दीज लक्षणज साधक हैज टू प्रैक्टिस एंड दैट भक्त ही इज नैचुरली हैविंग दोज क्वालिटीज ही नीड नॉट टू प्रैक्टिस एनीथिंग ही हैज नैचुरली सो वाई भगवान इज पुटिंग दोज काइंड ऑफ लक्षण हियर सो साधकस्य सिद्धस्य लक्षणानि साधकस्य साधनानि भवन्ति दोज लक्षणस ऑफ सिद्धस और भक्तस आर फॉर आर सेल्फ सो बाय लुकिंग एट देम वी कैन एक्चुअली प्रैक्टिस दिस काइंड ऑफ क्वालिटीज फॉर गेनिंग दिस काइंड ऑफ क्वालिटीज एक्चुअली वी शुड नो अबाउट दिस राइट सो दैट्स व्हाई भगवान इज पुटिंग वन वन श्लोक एंड देर विल बी अराउंड 36 क्वालिटीज ओके सो वी कैन प्रैक्टिस इन आर थ्रू यू नो रेगुलर लाइफ हाउ वी शैल प्रैक्टिस देन वील सी दिस श्लोक ओके आई विल चैंट आई नीड नॉट टू आस्क अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण एव च निर्ममो निरहंकारः समदुःख सुखक्षमी ओके ओके नाउ लेट्स पदच्छेद अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुणः एव च निर्ममः क्षम्यतां निर्ममः निरहंकारः समदुःख सुखः क्षमी ओके सो अद्वेष्टा हाँ विल सी संदीज आर देर एनी संदीज अद्वेष्टा सर्वभूतानां मैत्रः करुण विसर्गस्य लोप करुणः एव करेक्ट विसर्गस्य लोप जी अगेन निर्ममः निरंकारः हाँ दैट्स द उत्तमम् करेक्ट निर्ममो इट बिकम्स राइट अगेन या दैट्स इट ओके सो निर्ममः हियर इज देयर संधि इन दिस वर्ड निरहंकारः एक्चुअली देयर इज अ निर उपसर्ग प्लस अहंकार शब्द सो नॉट रियली बट इफ यू वॉन्ट टू पुट विसर्ग इज चेंजिंग इन टू रकार दैट वे वी कैन पुट इफ यू वॉन्ट टू डू संधि एट ऑल ओके सो नाउ हियर आफ्टर आई जस्ट वॉन्टेड टू इंट्रोड्यूस सम मोर टॉपिक्स ऑफ सम मोर एस्पेक्ट्स ऑफ ग्रामर सो दैट इज कंपाउंड वर्ड समास समास मीन्स वॉट कंपाउंड वर्ड लाइक मेकिंग इट शॉर्ट इज कॉल्ड समास संक्षिप्तीकरणम समास ओके सो हियर वॉट विल हैपन देर विल बी संक्षिप्तीकरणम मेकिंग शॉर्ट अरे ओके सो फर्स्ट वर्ड इज निर्ममः ममः माइंड माइनेस माइंड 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 दैट काइंड ऑफ थॉट ये मेरा है वो मेरा है सो निर निर मीन्स वॉट निर्गतः ममः यस्मात् सो फ्रॉम हुम ममता इज गॉन ममता मीन्स मेरापन है ना ममता इज नॉट टेकन दैट मदर्स ममता राइट इट इज लाइक अ ममता मीन्स ए मेरा है वो मेरा है वो ममकार ममकार यस्मात् गतः निर्गतः दैट पर्सन इज कॉल्ड निर्ममः सो काइंड ऑफ भक्त हु हैज गिवन अप ममकार व्हाई ही हाउ ही गिव अप ममकार बिकॉज ही डज नॉट हैव अहंकार राइट निरअहंकार सिमिलर कंपाउंड वर्ड निर्गतः अहंकारः यस्मात् बिकम्स निरहंकारः सो वन हु हैज गिवन अप
अहंकार इज कॉल्ड निरहंकारी पर्सन. ओके सो अगेन पंचमी तत्पुरुष समाज समास. लेट्स सी अन्वय, देन इफ यू हैव सम डाउट्स वी विल एलैबोरेट अगेन. यह, सो नाउ फर्स्ट वर्ड इज यूज यह. यह मीन्स जो, जो भी सर्वभूतानां अद्वेष्टा अस्ति. वन हु इज अद्वेष्टा, द्वेष्टा द्वेषकर्ता, न द्वेषकर्ता इति अद्वेषकर्ता, अद्वेष्टा. वन हु व्हाट, द्वेष करने के लिए क्या बोलते हैं? नॉट राइट वर्ड बट या लेट्स अंडरस्टैंड द भाव. वन हु डज नॉट हैव द्वेष बुद्धि इन भूतज इन बीइंग्स इज कॉल्ड अद्वेष्टा. अगेन दिस सर्वभूतानाम वर्ड विल बी यूज्ड विथ एवरीवन. लाइक सर्वभूतानाम मैत्रः, ही इज अ फ्रेंड ऑफ ऑल बीइंग्स. अगेन सर्वभूतानां कृते करुणः, यः वन हु इज हैविंग यू नो करुणा अबाउट ऑल द बीइंग्स, सो दैट वे वी कैन से. एंड देन निर्ममः, निरअहंकारः. एंड हाउ इज हिज इक्वल इन सुख एंड दुख. एंड ही इज क्षमी, विल सी द मीनिंग ऑफ क्षमी एक्सेट्रा. लेट्स सी पदार्थ, देन अगेन वी विल डिस्कस एंड यू कैन शेयर योर थॉट्स ऑल्सो. यह सर्वभूतानां, सर्वभूतानां सर्व प्राणी मात्राणां वी कैन से, और सर्व जंतूनां अद्वेष्टा. अद्वेष्टा मीन्स अवैरी, वैरी मीन्स एनिमी. ही इज नॉट अ वैरी ऑफ एनी वन, ही डजंट डू अ द्वेष, ही डज नॉट हैव द्वेष भाव, इज कॉल्ड अद्वेष, अद्वेष्टा. ओके मैत्रः, ही हैज फ्रेंडशिप विथ ऑल. करुणः, ही इज अ दयालु. निर्ममः, ममता रहितः. निरअहंकारः मीन्स वॉट, अहंकार रहितः, अहंकार वर्जितः, इजंट इट, अहंकार शून्यः, दैट इज कॉल्ड निरहंकार पर्सन. समदु, हाँ ममता इत्युक्ते किं, प्रेम अस्ति ममता न? अत्र ममता इत्यस्य अर्थः प्रेम इति न स्वीकर्तव्यः, यतोहि यदि ममता वर्तते चेत् स्नेह वर शब्दः अथवा मैत्र शब्दः पूर्वमेव उपयुक्तः खलु. अत्र ममता इति शब्दस्य अर्थः, मम इति शब्दस्य अर्थः ममकारः. इदं ममम, इदं मम अस्ति, तत् मम अस्ति, तत् तादृशः भावः ममता इति शब्देन उच्यते. मम इति शब्देन उच्यते मेरा, ये मेरा है, वो मेरा है, वही है ना. इज द पर्याय ऑफ माया, वी कैन से, बट इट इज अ कार्य ऑफ माया, वी शुड से. माया कार्य इज अहंकार, अहंकारच कार्य इज ममता, ममता और ममकार इज द कार्य ऑफ अहंकार. वेन देर इज अहंकार देन ममकार विल कम, वेन देर इज अविद्या अहंकार विल कम, वेन देर इज अहंकार ममकार विल कम. जी, इस श्लोक में दो बार समास का विभक्ति का प्रयोग हुआ है ना, एक षष्ठी का और एक सप्तमी का. सम दुख सुख सप्तमी और भूतानाम में हुआ है. हाँ जी, अच्छा अच्छा, दैट वे वी कैन टेक सर्वभूतानाम अद्वेष्टा दैट वे. एंड सुख दुखेशु समः, देयर वुड बी टू काइंड ऑफ समासेस देयर, आई विल एलैबोरेट अगेन. लेट्स मूव टू नेक्स्ट पद. सम दुख मीन्स वॉट, ही इज अ इक्वल इन सुख एंड दुख. सुखेशु दुखेशु समः, दैट वे ऑल्सो कैन बी टेकन. और क्लेश संतोषयोः मध्ये समानः, सुख दुखयोः मध्ये समानः, बोथ वे वी कैन टेक, राइट. षष्ठी ऑल्सो कैन बी टेकन एंड सप्तमी ऑल्सो कैन बी. क्षमी, क्षमी मीन्स वॉट, क्षमावान. ओके, वन हु फॉरगिव्स, राइट. सो दैट वॉज द मीनिंग ऑफ दिस श्लोक. ओके, अगेन सर्वभूतानां
etc. etc. Let's think about this shloka, how it can be applicable in life, right? Tell me if you have some thoughts you can share. If not, then I will explain. Okay, now this thought, you know, Adveshta, Maitraha, Karunaha, these are three kinds of words. Now, whenever, you know, if you observe in our life, there will be Mahatma and he will be coming in touch with some kind of people. So there are two kinds of people who will be pratikula with that Mahatma and some will be anukula with that Mahatma. Within pratikula, there is no category. Pratikula means, do you know pratikula means what? Opposing. Opposing, correct. And anukula means? Following. Correct. Following. So within followers also, there are two categories. They will follow Mahatma, but they are not Jidnyasu. And there will be some followers, they will be Jidnyasu also. So now, with these categories, we can apply this shloka. Mahatma or Bhakta is Adveshta, with whom those who are not supporter or follower of that Mahatma, he won't have Dvesha Buddhi even in this kind of people, right? So, Sarva Bhutanam Adveshta, or if we just getting a word Adveshta, then we can put that way. Okay, what about Maitraha? Maitraha, that person, that Bhakta, is having friendship with his followers, those who do not have that Jidnyasa to gain knowledge, etc. So, Tesham Prati Maitraha, that way we can take. Third, there are some followers and they are Jidnyasu. Okay, so with them, he is a Karuna, he is a Dayalu. Whatever they ask for, he will provide in them everything. Right? So that way was some Chintana. Okay? Kshami. Kshami means what? One who does Kshama. So that will be one meaning. And Kshamaha also means Sahana Shila. Okay, he can handle any situation all the time. That is called Kshama. Okay, so this is a kind of Vibhakti ka asti? Vibhakti ka Kshami, Prathama Vibhakti, Yogin Shabda, do you know? It is Kshamim Shabda. It becomes Prathama Vibhakti Ekvachanam. Kshami, Yogi, Kshami, yogi. Right there. Jnani, yeah. Samich, in Nanta Shabda, Agrimaha. Okay. Next shloka. Santushta Satatam Yogi. Repeat after me. Santushta Satatam Yogi. Yatatma dhridanishchayaha. Yatatma dhridanishchayaha. Mayyarpitamano buddhihi. Yo madbhaktasame priyaha. Yo madbhaktasame priyaha. Santushtasatatam yogi. Yatatma dhridanishchayaha mayyarpitamano buddhir yo madbhaktasame priyaha. When we are taking a pause, we can pronounce as mayyarpitamano buddhihi. And if we are continuing, mayyarpitamano buddhir yo madbhaktasame priyaha. Right? Okay. So let's do padachheda. Santushtaha satatam yogi. Yatatma
दृढ़ निश्चय मय्यर्पित इट विल बी मयि अर्पित मन बुद्धि राइट यह मद्भक्तः स मे प्रियः सह भक्तः मे प्रियः भवति सो दिस इज पदच्छेद हियर यू कैन डू संधिज मय प्लस अर्पितम मय अर्पित यणादेश देन मनः बुद्धि हाँ इट विल बिकम उत्तम मनो बुद्धि ओके देन बुद्धि बुद्धि ही प्लस यह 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 विसर्ग विल चेंज इट टू विसर्गस्य रकार बुद्धिर करेक्ट देन यह मद भक्तः विसर्गस्य लोप न इट बिकम्स यो विसर्ग विल चेंज इन टू उकार विसर्गस्य उत्तम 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 विल हैपन राइट यो मद भक्तः सह मे प्रियः अगेन विसर्ग लोप सह वी हैव सीन विसर्ग लोप संधि देयर थर्ड रूल व्हेनेवर देयर इज अ प्रोनाउन लाइक सह और एश फॉलोड बाय एनी कॉन्सोनेंट विसर्ग विल बी ड्रॉप्ड सो इट विल रिमेन स ओके मे प्रियः सह भक्तः मे प्रियः विच काइंड ऑफ भक्त संतुष्टः ओके लेट्स सी समास ओके देयर इज अ वर्ड मनोर्पित मनोबुद्धिः अर्पित मनोबुद्धिः ओके अर्पित मनोबुद्धिः मनः माइंड बुद्धिः इंटेलेक्ट सो वन हु हैज डन समर्पणम ऑफ मन एंड बुद्धि इज कॉल्ड मनोबुद्धिः अर्पित मनोबुद्धिः इट इज कॉल्ड बहुव्रीहि समास राइट दैट पर्सन हु हैज पुट हिज इंटेलेक्ट एंड माइंड into Bhagavan, that way we can take. So how to know Bahuvrihi Samasa? So kind of Samasas are there. Some will be Prathama Pada Pradhana, Padartha Pradhana Samasa. So it will insist on Prathama Pada. There will be some Samasas which will be insisting on second Pada, that is called Dvitiya Pada Padartha Samasa. तत्पुरुष समास देर विल बी बहुव्रीहि समास मीन्स वॉट अन्य पदार्थ प्रधान बहुव्रीहि सो देर विल बी वर्ड्स लाइक अर्पित एंड मनोबुद्धि बट हियर वाइल मेकिंग और वाइल गेनिंग अ मीनिंग वी कैन नॉट यूज दिस वर्ड्स सो देर विल बी सम अनादर पर्सन शोन लाइक दश आनन सो दश मीन्स नॉट रावण आनन मीन्स नॉट रावण बट By putting those words together, we will get the meaning as Ravana. So Dasha actually does not mean Ravana. Even Anana does not mean Ravana. But when we put together, Anya Padartha comes out. That's called Bahuvrihi Samasa. So Arpita does not mean Bhakta. Mana does not mean Bhakta. But Arpita Mano Buddhihi will become that kind of Bhakta. Who have put his mind and intellect into the Lord Krishna, whatever. Mahoday, wo saptami ho jayega na? How? Which one you are asking about? Ye jo hai. Arpite, actually, I have arpit used. Man buddhi. Arpit man. Mere mein apna man arpit kar deta. तो मेरे में मई दैट वर्ड विल बी इन सप्तमी बट अर्पिते इज यूज इन डुअल द्विवचनम बिकॉज देर इज अ मन ऑल्सो एंड बुद्धि ऑल्सो राइट सो लाइक अ मन प्लस बुद्धि इट इज डुअल सो दैट्स वाई आई एम पुटिंग एज अर्पिते अच्छा अच्छा हाँ इफ यू से कस्मिन वेयर देन यू कैन पुट एज ईश्वरे राइट या थैंक यू जी ओके देन व्हाट अबाउट मद भक्तः मत मीन्स माइन राइट मम भक्तः
सो हियर वेन एवर देर इज अ तत्पुरुष समास इट विल बी द्वितीय पदार्थ प्रधान तत्पुरुष. ओके सो हियर वी विल बी इंसिस्टिंग ऑन सेकेंड पद. सो हु इज सेज भक्त बट हुज भक्त माइन. भगवान सेज मम भक्त मद भक्त अथवा मे भक्त दैट वे षष्ठी तत्पुरुष. ओके विल सी इफ इट इज नॉट अंडरस्टैंडेबल विल सी इन कोर्स. या जी सर मत योग भक्त संधि अस्ति मत वा मम समान अस्ति वा. एक्चुअली मत इज अ प्रातिपदिकम मेन वर्ड इज मत लाइक अस्मत राइट करेक्ट अस्मत. सो इट विल बिकम मत ओनली मत विल रिमेन एंड इट विल बी कनेक्टेड विद भक्त सो दैट वुड बी समस्त पद मद भक्त राइट. धन्यवाद. अस्य अर्थः मम भक्त. अच्छा यहाँ पर फिर जी जी बताइए भगवान श्री कृष्ण मे पद का प्रयोग किया मद भक्त स मे प्रिय. हाँ तो वह मुझे प्रिय करेक्ट दैट इज षष्ठी. मे भी षष्ठी हो जाएगा. हाँ जी वहाँ भी षष्ठी रहेगी. मे का अर्थ षष्ठी करेंगे. सह मम प्रिय मेरा प्रिय है जैसे कि मेरा नाम मेरा प्रिय ऐसा. ठीक है अन्वय यह भक्त सो इन प्रीवियस श्लोक देर वॉज अद्वेष्टा सर्व दुखानां मैत्र करुण एक्सेट्रा एक्सेट्रा दोज क्वालिटीज कैन बी टेकन एंड अगेन प्लस दैट यह वर्ड वी कैन कंटिन्यू वेन एवर देर आज क्वालिटीज. सो यह नित्यम संतुष्ट राइट. यह नित्यम योगी यह नित्यम यतात्मा. सो दिस नित्य वर्ड यू कैन यूज विथ एवरीथिंग. ओके दिस इज कॉल्ड देहली दीप न्याय. देर इज अ काइंड ऑफ न्याय. इफ यू पुट अ दिया अ लाइट और अ लैम्प ऑन थ्रेशोल्ड दैट लाइट दैट दिया दैट लैम्प विल बी गिविंग प्रकाश इन साइड ऑल्सो एंड आउट साइड ऑल्सो. मीन्स वॉट इट कैन बी यूज विथ दिस पद ऑल्सो विथ दैट पद ऑल्सो. सो सिमिलरली नित्यम वर्ड यू कैन यूज विथ संतुष्टम यू कैन यूज विथ योगी यू कैन यूज एवरीवेयर. सो दैट्स हाउ यह नित्यम संतुष्ट वन हु इज एवर यू नो संतुष्ट दैट कॉल संतुष्ट योगी संत विल सी पदार्थ. यह नित्यम संतुष्ट संतुष्ट संतृप्त वन हु इज एवर तृप्त योगी. योगी मीन्स वन हु हैज कंट्रोल हिज माइंड चित्त अंतकरण इज कॉल्ड योगी. यता आत्मा यत मीन्स प्रयत्न राइट. आत्मा वन हु इवर एंगेज वी कैन से राइट. वन हु ट्राइज टू कंट्रोल और ट्राइज टू पुट एफर्ट्स टू कंट्रोल हिज इंद्रिय एक्सेट्रा दैट दैट काइंड ऑफ भक्त. दृढ़ निश्चय इज सरल. ओके एंड मई अर्पित बुद्धि ही वन हु हैज पुट हिज इंटेलेक्ट इन मी. अर्पिते मन बुद्धि ही मई. सो हियर मई सप्तमी विभक्ति इज कमिंग अगेन राइट. इन मी सह मद भक्त सह मे प्रिय सह मम इष्ट. ओके सो लेट्स सी द इंग्लिश मीनिंग ऑल्सो. संतुष्ट एवर कंटेंट सततम योगी ही एवर मेंटली यूनाइटेड राइट. यता आत्मा मीन्स वॉट वन हु पुट्स हिज माइंड इन मी. निश्चल बुद्धि ही एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा मद भक्त समय प्रिय. सो दैट इज द मीनिंग. नाउ हियर अगेन लेट्स बहुव्री समास आई ऑलरेडी एक्सप्लेन. बहुव्री मीन्स अन्य पदार्थ प्रधान बहुव्रीहि अन्य पदार्थ प्रधान. सो बोथ पद विल नॉट बी इम्पॉर्टेंट. सम अनादर पर्सन विल बी शोन ऑफ थ्रू दैट लाइक दश आननम इन द सेम वे नील कंठ. नील मीन्स नो इट डजंट मीन भगवान शिव. कंठ ऑल्सो डजंट मीन भगवान शिव बट इफ यू पुट बोथ
together and you will get another meaning through this samasta, right? So Neelakantaha means Bhagavan Shiva, Anya Padartha is Bhagavan Shiva. Similarly, there are some samasas, right? Acharya, Tatatam Nityam Samanasti, Satatam. Satatam, Sada, Nityam, Arthaha tu Samanameva. Astu. Tari, how many qualities we have seen? Did you count? Na? Okay, let's count. Advesta Sarvabhutanam first. Then Maitraha. Maitraha. Karunaha. Karuna. Three. Nirmama. Four. Nirahankaraha. Five. Samadukha Ksham. Sama ina sukha dukha. Correct. Six. Kshamavan. Shami. Seven. Right. Now this shloka. Again. Seven plus. Santushtaha. Yogi. Yatatma. Dhridanishchayaha. Mayyarpita mano buddhihi. How many? Seven plus? Five. Five. 12. 12 qualities we have seen. Now let's move to see some more qualities. We'll see one shloka and we'll conclude here. Repeat after me. 15th shloka, right? Yes. Next one. Yasmano dvijate lokaha. Yasmano dvijate lokaha. Lokano dvijate chaya. Chayaha. Okay. Again, I need to change. Harshamarshabhayo dvegair. Harshamarshabhayo dvegair. Mukto yassa cha me priyah. Mukto yassa cha me priyah. Yasmanno dvijate loko. Lokanno dvijate chayah. Harsha marsha bhayo dvegair. Mukto yassa cha me priyah. Pildu palacheda. Yasmat nav dvijate. लोकः लोकात् न उद्विजते यः हर्ष अमर्ष भय उद्वेगैः मुक्तः यः स मे प्रियः राइट सो अगेन फ्यू मोर क्वालिटीज यस्मात् लोकः न उद्विजयते ओ लेट्स सी संदेश एंड समास So now let's see new samasa that is called Dvandva samasa. Dvandva samasa here you will find Ubhaya Padartha Pradhanaha Dvandvaha. Means what? Where both word have equal meaning, equal importance. Like Ramaha Gacchati, Lakshmanaha Cha Gacchati, Rama Lakshmanau Gacchataha. Rama also is going and Lakshman also is going. So both have equal importance. That would be Dvandva Samasa. Like Ramascha Lakshmanascha Rama Lakshmanau. In the similar way, here let's see Harshascha Amarshascha Bhayamcha Udvegascha. It will become Harsha Amarsha Bhaya. Udvegaha, harsha, marsha, bhayodvegaha. So this is called samastapada. This is one word used in bahuvachana, right? Dvandva samasa. Whenever we find some words which have equal importance, so harshaha, amarshaha, bhaya, and udvega have equal importance in this. Okay, so from he is a mukta from this thing. He is mukta from harsha also. Equally, he is mukta from krodha also. Amarsha means krodha. Bhayam, he is muktam from bhayam and udvega. Right? So let's see.
अन्वयः यस्मात् लोकः न उद्वीजते यः लोकान् न उद्वीजते यः हर्षामर्षभयोद्वेगैः मुक्तः भवति सः मे प्रियः दिस् इस् द अन्वय लेट्स् सी यस्मात् पुरुषात् लोकात् लोकः यस्मात् भक्तात् एक्चुअली वी शुड पुट लोकः यस्मात् भक्तात् न उद्वीजते यः भक्तः लोकात् न उद्वीजते लोकात् मीन्स् एक्चुअली इट शुड बी टेकन एज जनात् वी कैन से और मनुष्य प्राणी मात्रात् दैट वे वी कैन टेक न उद्वीजते देन भुवनात् इज आल्सो फाइन ओके हर्षामर्ष भयोद्वेगैः हर्षः संतोषः अमर्षः वी कैन टेक एज असूया भयम् कैन बी टेकन एज भी भीति कैन बी टेकन एंड उद्वेग मीन क्षोभ राइट वन हु इज फ्री फ्रॉम यू नो संतोष वन हु इज फ्री फ्रॉम अमर्षः वी कैन टेक एज क्रोध और एनी वी असूया वन हु इज फ्री फ्रॉम फियर भयम देन वन हु इज फियर फ्रॉम उद्वेग उद्विग्नता सो दैट इज कॉल्ड भक्त एंड ही इज डियर टू मी इज भगवान ओके राइट यस्मात् न अंगमुडागम संधि दैट इज नॉट गमुडागम संधि दैट इज परसवर्ण संधि परसवर्ण टकार विल चेंज इन टू नकार ओ या परसवर्ण ओके यस्मात् न इट विल बिकम यस्मान् न ओके परसवर्ण ओके सो हाउ मेनी क्वालिटीज नाउ 12 क्वालिटीज वी हैड काउंटेड यस्मान् न उद्विजते लोकः 13 लोकान् न उद्विजते च यः 14 हर्ष अमर्ष भय उद्वेगैः मुक्त 15 क्वालिटीज राइट सो दैट विल बी माय भक्त सो अप टू 15th वी हैव कवर्ड राइट नाउ डू यू हैव एनी डाउट इन दिस श्लोक ओके सो व्हाट वाज द मीनिंग ऑफ यस्मान् नो उद्विजते लोकः लोकः मीन्स जनः लोकाः मीन्स पीपल जिनके वजह से लोग उद्विग्न नहीं होते महात्मा के वजह से लोग उद्विग्न हो मतलब क्या महात्मा जो है वो त्रास देने वाला नहीं है किसी के लिए और लोगों के त्रास से जो उद्विग्न नहीं होता राइट एंड वन ही इज फ्री फ्रॉम ऑल दिस हर्ष अमर्ष भय एंड उद्वेग सो महोदय यहाँ पर पहली बार देख रहे हैं आत्मनि पद का प्रयोग भी है हाँ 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 उद्विजते करेक्ट आत्मनि पद प्रयोग है नाइस ओके सो 15 क्वालिटीज वी हैव कंप्लीटेड अगेन देर आर फ्यू मोर क्वालिटीज अराउंड 19 क्वालिटीज आर रिमेनिंग विल सी इन कमिंग क्लास Do you have any question regarding today's class or any shloka? I have a question. Ji. In the yaha, in the second part of the shloka, the visarga, there is a lopa, na? Or there? Ji. There is a visarga lopa there or visarga is there as part of always in the, while pronouncing the shloka? Which... Yaha. Yes, Acha. This one, the last one. Okay. 15th shloka. Yaha. So that is Prathama Vibhakti Ekvachanam. Yaha. Visarga will be there. Sometime it will disappear because of some rules. If it is followed by some another consonant like that, there will be some rules. Visarga will be dropped because of, you know, if that visarga is followed by some consonant. Okay.
and preceded by some another vowel, right? Okay. Sure. Okay. Thank you. G. For example, is there any example? No, we haven't seen it, that kind of yakara. Okay. Anything else do you want to ask? No. Then shall we conclude? Yeah. Okay. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om.